ये रूस से लिए गए उराल ट्रक हैं और इस वक्त ये भारतीय सेना का हिस्सा बन रहे हैं। रूस से लाए गए हैं और बहुत ही पावरफुल ट्रक माने जाते हैं। रूस के कजान, उरान और उराल ट्रक जो हैं ये रूस के बेहतरीन ट्रक हैं। और जैसे टाटा ट्रक है, ये हैवी मशीनरी, ये हैवी ट्रक्स जो हैं ये सेना के इस्तेमाल के लिए ख़ास तौर से बनाए गए हैं और इस वक्त ये भारत में हैं।